નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ આઠ વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ છઠ્ઠો આ પાઠનું નામ છે તોફાનો કી ઓર આ પાઠના અભ્યાસવા ધ્યના પ્રશ્નો અને તેમના જવાબો વિશે આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર માહિતી મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિડિયો લાઇક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઇકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડિયોની નોટિફિકેશન તમારા સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો નામ છે પહેલો પ્રશ્ન શુદ્ધ ઉચ્ચારણ कीजिए તો ચાલો જોઈએ સિંધુ તુફાન હૃદય યોવન અધંડ મીટી સ્પંદન त્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 2 તુફાનો કી ઓર ਇਸ કાવ્યકા સમોગાન कीजिए આ કાવ્ય છે જે તમારે વર્ખંડમાં સમોગાન એટલે કે બધાએ સાથે ગાવાનું છે ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 3 પ્રશ્નો કે મૌખિક ઉત્તર दीजिए પેલો પ્રશ્ન છે તુફાનો કી ઓર धुमा दो नाविक नीच ऐसा कवि ने क्यों कहा है तो आ प्रश्न नो जवाब मैं अहीं लख्यो छे बीजो प्रश्न सागर भी तो यह पहचाने मैं क्या पहचानने की बात कही गई है जवाब सागर भी तो यह पहचाने इस काव्य में मनुष्य के साहस और शक्ति की बात कही गई है कवि कहना चाहते हैं कि ऐसी कोई कठिनाई नहीं है जिसका हल मनुष्य के पास न हो त्यार पछी त्रीजो प्रश्न समस्या आने पर हमें क्या करना चाहिए जवाब समस्या आने पर हमें भयभीत नहीं होना चाहिए शांति और धीरज से समस्या का उचित उपाय खोजना चाहिए तो प्रश्न इस अदंड में साहस क्या अर्थ है जवाब इस अदंड में साहस तोलो का अर्थ है कि यह तुम्हारे साहस की परीक्षा का समय है ऐसे कठिन समय में ही मनुष्य को अपने आप को परखने का मौका मिलता है प्रश्न नंबर चार

परिया ग किताबों में किसने ललहाने लह की बात है खेतिया बीजो प्रश्न नीचे दिए हुए शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए अभी जे शब्द अपेला छे तमना अपने वाक्ययो बनावाना छे तो चलो જોઈએ परिया स्वर्ग में रहती है किस्सा राम ने मुझे एक किस्सा सुनाया संसार वाक्य उद्यम से आपके संसार में चार चांद लग जाएंगे भरमार वाक्य मेले में खिलौनों की भरमार थी प्रश्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए क विभाग किताबों में क्या क्या है किताबों में चिड़ियों की चह खेतों का गहना झरनों का गुनगुनाना परियों के किस्से रॉकेट का राज साइंस की आवाज और ज्ञान का भंडार है ख हमें किताबें क्यों पढ़नी चाहिए किताबों में से हमें तरह तरह की जानकारी मिलती है किताबें हमारा ज्ञान बढ़ाती है वे हमारा मनोरंजन करती है इसीलिए हमें, हमें इतिहास भूगोल नागरिक शास्त्र आदि का ज्ञान होता है विज्ञान का ज्ञान भी हमें किताबें देती है धर्म और अध्यात्म का ज्ञान भी पुस्तकों से मिलता है हमें पुस्तकों से विविध विषयों का ज्ञान मिलने से हम कह सकते हैं कि किताबों में ज्ञान की भरमार है कविप इस को उचित शीर्षक दीजिए उचित शीर्षक प्रश्न नंबर चित्र देखकर नीचे दिए गए शब्दों की मदद से छोटी सी कहानी बनाकर अपने वर्ग में सुनाइए। विद्यार्थी मित्रों अं जे चित्र तेना ते आप एक कहानी बनावानी तो चलो कहानी बनाई भोलू नाम का एक लड़का था नाम के अनुसार ही वह स्वभाव से भोला था एक दिन वह माँ से पैसे लेकर पास के गांव में लगे मेले में गया साथ में उसका बड़ा भाई भी था मेले में भोलू ने एक खिलौने वाले के पास ढेर सारे खिलौने देखे कई बच्चे उससे खिलौने खरीद रहे थे भोलू ने दो रुपये में एक मुर्गा खरीदा उसे सुरक्षित रखने के लिए उसने मेले से एक बक्सा खरीदा बक्से में मुर्गा रखकर दोनों भाई घर लौटे मुर्गे के खिलौने के कारण भोलू बहुत खुश था रात में उसने माँ से कहा सबेरा होने पर मुझे मत जगाना मुर्गा बांग देगा तो मैं आप ही उठ जाऊंगा माँ मुस्कुराई और चुप रही सबेरा हुआ सूरज भी निकल आया भोलू बहुत देर से उठा उसने माँ से पूछा क्या मुर्गे ने सुबह बांग नहीं दी माँ बोली अरे भोलू तू सचमुच बहुत भोला है भला मिट्टी का मुर्गा कहीं बांग दे सकता है यह सुनकर भोलू की सारी खुशी छुमंतर हो गई प्रश्न नंबर गांव में बाढ़ तब उस समय आप क्या करेंगे गांव छोड़कर चले जाएंगे या गांव वालों की मदद करेंगे अपने विचार कारण सहित बताइए तो अह विचार व्यक्त करियो छे कारण साथ जो आ प्रमाण लखो त्यार पश्न नंबर सात नीचे दिए गए वाक्यों में से रेखांकित शब्दों के विशेषण बनाइए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए पहला वाक्य उनकी ईमानदारी से सारा नगर परिचित है ईमानदारी विशेषण बनावाना छे ईमानदार वाक्य यह ईमानदार व्यक्ति है बीजा वाक्य में अमीरी अमीर वाक्य इस होटल में अमीर लोग ही आते है त्रीजु ऊंचाई ऊंचा वाक्य योग्यता से ही ऊंचा पद मिलता है चौथा वाक्य वीरता तो वीर वाक्य शिवाजी वीर पुरुष थे पांचवा वाक्य बुरे बुरा वाक्य हमें बुरे लोगों से दूर रहना चाहिए प्रश्न नंबर आठ कहावतों का वाक्य में प्रयोग कीजिए उल्टा चोर कोतवाल को डांटे गलती तुम्हारी है और दोस्त तुम मुझे दे रहे हो अरे वाह उल्टा चोर कोतवाल को डांटे बीजी कहावत न रहेगा बास न बचेगी बासुरी टीवी के कारण तुम लोग पढ़ नहीं सकते तुम्हारे लिए यही अच्छा है कि टीवी ही निकाल दिया जाए न रहेगा बास न बचेगी बासुरी त्रीजी कहावत चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात रामू को सिर्फ दो महीने के लिए नौकरी मिली थी दो महीने होने पर रामू ने कहा चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात चौथी कहावत अब होत क्या जब चिड़िया गई खेत वाक्य राकेश परीक्षा में हो गया तो परीक्षा के लिए अपर्याप्त परिश्रम न करने पर पछता रहा था उस समय आलसी बेटे से पिता ने कहा अब अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत स्वाध्याय पेलो प्रश्न પ્રશ્નો કે ઉત્તર दीजिए તમા પેલો પ્રશ્ન છે કવિને મનુષ્ય કી કિસ વિશેષતા કી ઓર ઈશારા કિયા તો જવાબ આપેલો છે ત્યાર પછી બીજો પ્રશ્ન જ્વાર કહા કહા ઉઠા હે જવાબ એક ઓર સમુદ્ર મે જ્વાર ઉઠા હે તો दुसरी ઓર કવિ કે હૃદય મે ભાવનો ભાવનાઓ કા જ્વાર ઉઠા હે ઇસ પ્રકાર સમુદ્ર ઓર કવિ હૃદય ઇન દો સ્થાનો પર જ્વાર ઉઠા હે प्रश्न समुद्र ने कैसा रूप धारण किया है जवाब समुद्र में बड़े जोर का तूफान आया है उसे देखकर ऐसा लगता है जैसे वह जहर उगल रहा हो समुद्र से लहरें इस प्रकार उठ रही है जैसे वे मांझी की नाव को निकल जाएगी तूफानी समुद्र ऐसा लग रहा है जैसे उसका सामना कोई नहीं कर सकता सागर के ज्वार ने बड़ी कठिन परिस्थितियां पैदा कर दी है तूफानी समुद्र आज अपनी असीम शक्ति दिखाने पर तुला हुआ है उसकी लहरों ने जैसे मनुष्य का मनुष्य को, को पराजित करने की ठान ली है इस प्रकार समुद्र ने बड़ा उग्र रूप धारण किया है त्यार पी चौथो प्रश्न कवि ने मनुष्य को मिट्टी का पुतला क्यों कहा है तो तेमनो जवाब में अँ लख्यो पांचमो प्रश्न मांझी का हाथ कब तक नहीं रुकता है जवाब समुद्र अगर शक्तिशाली है तो मिट्टी का पुतला माझी भी कम नहीं है उसमें अद्भुत अनोखी शक्ति है इसीलिए वह कभी थकता नहीं है जब तक उसके शरीर में प्राण है जब तक उसकी सांसों में चेतना है तब तक माझी का हाथ रुकने का नाम नहीं लेता वह संघर्ष करना नहीं छोड़ता इस प्रकार माझी अपने अंतिम सांस तक कार्य करता है त्यार पछी प्रश्न नंबर बे इस कहानी का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए तूफानों की ओर कविता में कवि सुमन ने बताया है कि यह संसार संसार में तूफानों कठिनाइयों की कमी नहीं है मनुष्य का कर्तव्य है कि वह उन कठिनाइयों में अपना धैर्य न खोए और साहस से उनका सामना करे कठिनाइयों में ही उसके साहस बल और बुद्धि की परीक्षा होती है ઇસીલીઓ કા સ્વાગત કરે ઓર પર વિજય પ્રાપ્ત કરે વિદ્યાર્થી મિત્રો આઠ વિષય છે હિન્દી તેમાં કાવ્ય છ તેમના અભ્યાસ સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના અભ્યાસવાધ્યયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ સાતની ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો